फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटिव। यह है मेरे पास हीरो कंपनी का, आप देख रहे हैं एक्सट्रीम 160R बाइक है और इस बाइक का फ्रंट से काफी ज्यादा खटखट खटखट का साउंड आ रहा था, हैंडल से काफी ज्यादा खटखट खटखट का साउंड आ रहा था। तो अभी इस बाइक का यहाँ पे देख रहे हैं हमने हैंडल असेंबल को ओपन कर रखे हैं। ओपन करते वक्त का वीडियो हमने इसलिए शूट नहीं कर किया क्योंकि वीडियो काफी ज्यादा लंबा हो जाता है। हैंडल का जो बोल्डेसर है यहाँ पे, जिसको हम लोग स्टीयरिंग कॉइन किट भी बोल सकते हैं, हैंडल बोल्डेसर बोलते हैं, तो किस तरह से यहाँ पे जंग लग गया है। अब आप देखिए किस तरह से जंग लगे। इसके प्रॉब्लम क्या होता है कि बाइक में हैंडल जाम हो जाता है और हैंडल से काफी ज्यादा खटखट खटखट का साउंड आते रहता है। अगर आप लोगों की बाइक में फ्रंट से खटखट का साउंड आ रहा है हैंडल से, तुरंत आप नजदीकी मैकेनिक से संपर्क कीजिए और हैंडल को काम कर। उसके बाद यहाँ पे बात कर लेते, देखिए इस बाइक में जो बोल्डेसर दिया है, ऊपर वाले छोटा बोल्डेसर लगा है और नीचे वाले जो बोल्डेसर लगा है थोड़ा लंबा बोल्डेसर है। नीचे वाले जो बोल्डेसर देखिए थोड़ा लंबा बोल्डेसर, जो हमारा नॉर्मली हीरो पैशन प्रो एचएफ डिलक्स ग्लैमर बाइक में बोल्डेसर लगता है, वो बोल्डेसर इस एक्सट्रीम 160R में प्रॉपर फिट नहीं होगा। इसके लिए दूसरा बोल्डेसर आता है। बोल्डेसर का एमआरपी क्या है, उसका प्राइस क्या है, पार्ट नंबर क्या है, टोटल स्टेप आपको इस वीडियो के अंदर बतलाएंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। उसके बाद यहाँ पे बात करें, देखिए ऊपर वाले जो बोल्डेसर है उसमें देखिए यहाँ पे किस तरह से जंग लग गया, रस्ट लग गया है। जब से बाइक सर्विस सेंटर से आया है, न्यू बाइक एजेंसी से लिया है, तब से अभी तक बाइक का एक बार भी हैंडल को ग्रीसिंग नहीं करवाया है। जैसे ही बाइक में थोड़ा बहुत हैंडल से साउंड आया, तुरंत इसको ग्रीसिंग कर देना चाहिए था। इस तरह से बोल्डेसर में जो है रस्ट नहीं लगता, जंग नहीं लगता। क्योंकि जब हम बाइक को वॉशिंग करवाते हैं उस टाइम थोड़ा बहुत क्या होता है, बोल्डेसर के अंदर पानी चला जाता है। पानी जाने के बाद कुछ दिन के बाद इसके अंदर रस्ट लग जाता है, जंग लग जाता है और उसके प्रॉब्लम से आपका बाइक का बोल्डेसर खराब हो जाता है, हैंडल से खटखट का साउंड आने लगता है। अगर जैसे ही आपके बाइक में हैंडल में कोई प्रॉब्लम आए, तुरंत आप हैंडल को ग्रीसिंग करवा दीजिए। वैसे नॉर्मल अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो भी आप 12,000 से 13,000 किलोमीटर एक बार आप हैंडल को ग्रीसिंग करवाते रहिए। इससे आपका बाइक का बोल्डेसर जल्दी खराब नहीं होगा। एक काम यहाँ पे भी हम करेंगे, जैसे कि सभी बाइक में करते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा करके पंच करते हैं। पंच इसलिए करते हैं क्योंकि ऊपर वाले जो बोल्डेसर है, देख रहे हैं आप, कंपनी की तरफ से फिटिंग होकर के नहीं आता, बिल्कुल ये ऑटोमेटिक अंदर चला जा रहा है। ये बोल्डेसर जो है वो टाइट रहना चाहिए, बिल्कुल थोड़ा टाइट रहना चाहिए। आने वाले बोल्डेसर को हमने यहाँ टी से बाहर निकाल लिया और टी के पास देखिए यहाँ से हमने किस तरह से यहाँ पे पंचिंग किया है थोड़ा थोड़ा करके, ताकि ऊपर वाला जो बोल्डेसर है वो टाइट रहे, कभी भी ढीला नहीं रहना चाहिए ऊपर वाला बोल्डेसर। अगर नीचे वाले बोल्डेसर ढीला है, फिट करने के बाद इस तरह रन करना है, तो नीचे में आपको थोड़ा पंचिंग कर देना है। हीरो एक्सट्रीम 160R बाइक का ये बोल्डेसर है, स्टीयरिंग कॉइन किट है और यहाँ पे देखिए लिखा है प्रोडक्ट किट बोल्डेसर, यहाँ पे लिखा हुआ है और यहाँ पे देखिए पार्ट नंबर है। यहाँ पे चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं पार्ट नंबर का। उसके बाद प्राइस हो गया है 515 रुपया। हीरो एक्सट्रीम 160R बाइक का है, बोल्डेसर का प्राइस है 515 रुपया। समय के अनुसार प्राइस कम बेसी होते रहता है, क्योंकि प्राइस को लेकर मुझे काफी कमेंट आते रहता है कि भैया आप प्राइस इतना ही दिखलाए हैं, प्राइस अभी तो ज्यादा ले रहे हैं। तो भैया आप देखिए, हम फिर से पता है कि प्राइस पे ज्यादा डिस्कस नहीं करना है, क्योंकि प्राइस कम बेसी होते रहता है। हीरो एक्सट्रीम बाइक में यहाँ पे 3 ठो नेट मिल रहा है। अब आप सोच रहे हैं कि 3 ठो, यहाँ पे देखिए बाइक में तो 2 ही जाली फिट होगा, तो फिर 3 क्यों मिल रहा है? 3 जाली इसलिए मिल रहा है, ये एक्सट्रीम कोई दूसरा मॉडल भी होगा जिसमें मोटा वाला बोल्डेसर फिट होता होगा, ऊपर नीचे दोनों ने मोटा वाला जाली लगता है, मोटा वाला बॉल लगता है। लेकिन अभी जो एक्सट्रीम 160R है उसमें ऊपर में पतला बॉल लगता है और नीचे में मोटा बॉल लगता है। तो कंपनी ये सोच करके दिया है कि जिस बाइक में मोटा बॉल लगेगा ऊपर में मोटा दे देना है, जिस बाइक में पतला बॉल लगेगा पतला दे देना है। इसलिए यहाँ पे 3 जाल देना है, लेकिन मुझे यूज जो है सिर्फ 2 का है, एक मोटा का और एक पतला का। देखिए बोल्डेसर भी यहाँ पे सेम मिल रहा है। एक इसमें से आपको मोटा वाला बोल्डेसर को सेट कर देना है। इस तरह का जो बोल्डेसर यहाँ पे 2 है, लेकिन एक ही का काम है, क्योंकि ऊपर में जो फिट होगा छोटा वाला बोल्डेसर फिट होगा। बहुत बाइक में ऊपर नीचे दोनों मोटा बोल्डेसर फिट होता होगा, बहुत बाइक में एक ऊपर छोटा लगता है, एक नीचे मोटा वाला बोल्डेसर लगता है। ये वाला इसमें लंबा बॉल लगेगा, इसमें छोटा बॉल लगेगा। ऊपर में अभी क्या करें, छोटा वाले बोल्डेसर देंगे, ये जो है लंबा वाला जो बोल्डेसर ये वेस्ट रह जाएगा, क्योंकि इसमें 5 बोल्डेसर आ रहा है, इसमें काम है आपको 4 ही ठोका। बोल्डेसर के साथ साथ एक रबर मिल रहा है, जो कि रबर ठीक है नीचे फिट होगा। चलिए हम फटाफट से बोल्डेसर को सेटिंग कर लेते हैं। और नीचे वाला बोल्डेसर देखिए बिल्कुल टाइट है, अभी बिल्कुल घूम नहीं रहा है। अगर हाथ से घूम रहा है इस तरह से, आगे पीछे हो रहा है, तो इसी तरह से आपको ऊपर में नीचे वाले बोल्डेसर में पंचिंग कर देना है। उसके बाद एक ब्लैक वाला रबर है, इस रबर को आपको यहाँ पे डाल देना है ताकि नीचे से धूल मिट्टी न जाए। उसके बाद देखिए अब यही छोटा वाला बोल्डेसर है, इसको ऊपर से इस तरह से देखिए बिल्कुल ये टाइट हो रहा है। इसमें जो है एक ये बोल्डेसर मेरा वेस्ट रह गया। वाले बोल्डेसर को भी हम यहाँ पे सेटिंग कर लिए है और ऊपर वाले बोल्डेसर को भी हम यहाँ पे सेटिंग कर लिया। अभी इसमें चलिए फटाफट से ग्रीस डाल देते हैं। जेनुइन ग्रीस है, जेल ग्रीस है, कैस्ट्रोल का भी यूज कर सकते हैं, वेल्वोलाइन का यूज कर सकते हैं, बॉस का भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इस तरह का जाल मिल रहा है, गोली को यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे फिर से ग्रीस डाल देना है। भाई हैंडल में ग्रीस देने में कमी कभी नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स
देखिए यहाँ पे बैक का जो हैंडल का काम था मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। आप देखिए हैंडल जो है बैक का देखिए प्रॉपर है, बिल्कुल फ्री है। देखिए अब इस तरह से करने से आगे पीछे ढक भी नहीं है, हैंडल भी देखिए प्रॉपर फ्री हो गया। अब चलिए इन सभी पार्ट को फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरह से और भी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल बाइक पॉइंट खजूल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। अगर आपको बाइक के रिलेटिव, हैंडल के रिलेटिव या बाइक के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर बतला सकते हैं। अगर आप लोग हमारे वर्कशॉप पे आना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वर्कशॉप का लिंक है, आप आ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम, जय हिंद।